आज मैं दिवाली के लिए बनाऊंगी नमकीन मेथी पूरी। उसके लिए एक बोल में गेहूं का आटा लेंगे, उसके ऊपर ऐड करेंगे बारीक कटी हुई मेथी। मेथी डालने के बाद उसमें डालेंगे हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, हींग, स्वाद के लिए नमक और आखिर में थोड़ा सा तेल डाल के मैं सख्त आटा गूंद लूंगी। अभी मैं एक पोर्शन लूंगी और 3 इंच की पूरी बेल लूंगी। अभी मैं फोक की मदद से पूरी को प्रिक कर लूंगी ताकि तलते वक्त पूरी फूले नहीं। पूरियों को मीडियम फ्लेम पे दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। पूरी फ्राई होकर रेडी है, इसे मैं सर्व कर लेती हूँ। तो इस दिवाली नमकीन मेथी पूरी जरूर बनाइए और हमारी बाकी की दिवाली रेसिपीज देखना ना भूलें।